हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग एक क्यूट सा एलिफेंट बनाएंगे जो एक सर्कल, सी और यू शेप की हेल्प से बनाएंगे। तो चलिए ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये ड्राइंग कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। फ्रेंड्स, आपको हमारी ये ड्राइंग कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।